हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं जो ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो उन सब के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी जो यंगस्टर्स 12th ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट होने के बाद एक अच्छे कैरियर की ओर जॉब सर्च कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ज़्यादातर आपने देखा होगा जब हम अपने कैरियर की तलाश में निकलते हैं तो स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन में लग जाते हैं और 2, 3, 5 साल की मेहनत के बाद भी कुछ हासिल नहीं हो पाता और आखिर में अपनी फैमिली और अपने आप को फाइनेंशियल सपोर्ट करने के लिए उन्हें छोटी मोटी जगहों पर बिना अपने फ्यूचर के सोचे जॉब करनी पड़ती है और वो सभी बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट और डिप्रेस्ड फील करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी ऐसी ही किसी सिचुएशन से गुज़र रहे हैं तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प कर सकती है अपना फ्यूचर सुधारने के लिए। तो फ्रेंड्स, मैं जिस जॉब और इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहा हूँ वो है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। और अगर इंडिया में इस इंडस्ट्री की बात करें तो ये लगातार ग्रो कर रही है। तो इसकी कॉन्टीन्यूस ग्रोथ के साथ इसमें जॉब और कैरियर के बहुत अच्छे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। सभी को इस वीडियो के जरिए एक जॉब, एक ऑक्यूपेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आपने 10th, 12th ग्रेजुएशन या फिर कोई भी बेसिक क्वालिफिकेशन पास की हुई है और एक आप बहुत ही इजी और वाइट कॉलर जॉब सर्च कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। क्या कभी आपने अपने स्कूल या कॉलेज के टाइम पे अपने फ्यूचर या जॉब का इमेजिनेशन किया है? चलिए मैं आपको अपना बता देता हूँ। जब मैं अपने कॉलेज के टाइम पे अपनी जॉब का इमेजिनेशन किया करता था तो मैं यही चाहता था जो भी मैं जॉब करूँ उसमें मेरे को बहुत अच्छी यूनिफॉर्म पहनने को मिले, टाई, ब्लेज़र, शाइनिंग शूज़, साथ ही साथ मैं बहुत अच्छी ग्रूम्ड पर्सनैलिटी के साथ वहाँ पे काम कर सकूँ। तो यहाँ पे मैं जिस जॉब के बारे में बात कर रहा हूँ वो है कार सेल्स कंसल्टेंट की जॉब। इसमें आपको कुछ नहीं करना, ये बहुत ही ज़्यादा ईजी जॉब है। इसमें सिर्फ आपको गाड़ियों के बारे में कंसल्ट करना होता है अपने कस्टमर्स को और अपनी कार सेल्स करनी होती है। तो इस जॉब में आपको कोई ज़्यादा बड़ी क्वालिफ़िकेशन की ज़रूरत नहीं है, बस आपको अपनी बातों को दूसरे लोगों को समझाना आना चाहिए और आपको बोलना आना चाहिए। अगर आपको बोलना पसंद है, अगर आप किसी भी न्यू आदमी से बोलने से नहीं डरते तो ये जॉब आपके लिए बड़ी ही ईजी है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी इस जॉब को करना चाहते हैं और इस जॉब से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इस जॉब से रिलेटेड क्वालिफ़िकेशन, सैलरी और स्कोप के बारे में बात करेंगे।